सूरह अल हज आयत नंबर 15 15 नंबर आयत सूरह अल हज अऊज़ बिललाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن ينالوا التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله
ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سب سے پہلی آیت آیت نمبر 15 جو آپ نے سنی ہے اس میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو شخص یہ سمجھتا ہو کہ اللہ اس کی دنیا اور آخرت میں ہرگز مدد نہیں کرے گا تو اسے چاہیے کہ آسمان تک ایک رسی تانے اور پھر اسے کاٹ دینا چاہیے اور پھر وہ دیکھے کہ کیا اس کی یہ چال اس جو اسے غصہ آ رہا ہے اس کو دور کرتی ہے. یہ آیت جو ہے اس کے دو تین طرح ترجمے کیے گئے ہیں اور ترجمے کے لحاظ سے مطلب میں بھی فرق پڑتا ہے. ایک تو یہ جب ہی میں نے ترجمہ کیا ہے کہ جو شخص یہ سمجھتا ہے اور اسے غصہ ہے کہ اللہ اس کی مدد نہیں کر رہا اور اس کا کوئی مسئلہ حل نہیں ہو رہا اور بڑے غصے میں ہے, اور تو فرمایا کہ وہ اس طرح پھر کرے کہ اسماں پہ چلا جائے, کوئی رسی تان کر اور وہاں کو تدبیر کر لے, اور یہ اسماں پہ جا کر کو مدد لانا یہ تدبیر دیکھے کہ اس کے غصے کو دور کرتی ہے. یعنی اگر کو سمجھتا ہے کہ اللہ اس کی مدد نہیں کرے گا تو اور کون کرے گا, اور کون ہے کہ جو یہاں مشکل کشائی حاجت روائی کر سکتا ہو, مدد کرنے والا تو اللہ ہے. تو اگر کسی کو اس پہ غصہ آ رہا ہے یا سمجھ رہا ہے اللہ مدد نہیں کرے گا نہ دنیا میں نہ آخرت میں, تو ادھر ادھر بھاگ کر دیکھ لے, اسماں پہ جا کے دیکھ لے کہ کوئی اور ہے مدد کرنے والا. ایک تو یہ ترجمہ اس کا کیا گیا. دوسرا یہ کہ یہ ترجمہ ہے کہ جو شخص یہ سمجھتا ہو کہ اللہ اس کی, یعنی رسول وسلم کی, کہ اللہ اپنے رسول کی, رسول وسلم کی اللہ مدد نہیں, جو سمجھتا ہے کہ اللہ ان کی مدد نہیں کرے گا نہ دنیا اور آخرت میں, تو وہ پھر فرمایا کہ اسماں پہ جا کے مدد روک کے دیکھ لے, وہ رسی تان کے چلا جائے اور وہاں کوئی روک دیکھ لے جا کے کہ وہ اللہ کے رسول کی مدد روک دے, اور پھر دیکھے کہ جو اسے غصہ آ رہا ہے اس بات پہ کہ اللہ ان کی مدد کیوں کر رہا ہے اور وہ روکنا چاہتا ہے, تو اس کی یہ تدبیر آیا اس غصے کو دور کر سکتی ہے. فرمایا کہ اسی طرح ہم نے اپنی آیات واضح طور پہ نازل کی ہیں اور اللہ رہنمائی کرتا ہے. وَأَنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَن يُرِيدُ, اور جس کی چاہتا ہے اللہ رہنمائی کرتا ہے, یعنی ہدایت اللہ جس کو چاہتا ہے دیتا ہے. لیکن یہ جو چاہتا ہے یہ اللہ کی مشیت, اللہ کی حکمت کے تابع ہے. یعنی جو ہدایت کا طلبگار ہوتا ہے تو اللہ اسے ہدایت دیتا ہے, جو نہیں ہوتا اسے اللہ نہیں دیتا. تو اسی کو اللہ طرف فرماتا ہے کہ جسے اللہ چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے. پھر اس کے بعد فرمایا کہ وہ لوگ جو ایمان لائے, وہ جو یہودی ہوئے, صابی, نصارہ, مجوس, اور جنہوں نے شرک کیا, اللہ ان کے درمیان قیامت کے دن فیصلہ کرے گا, اور اللہ ہر چیز پہ گواہ ہے. ایمان لانے والوں سے تو مراد مسلمان اس وقت جو ایمان لا رہے تھے, یہودی, صابی یہ ایک گروہ تھا جو عراق میں اس وقت موجود تھے, اور آج بھی ابھی جب عراق کی یہ جنگ ہوئی تو پتہ چلا اب بھی یہ گروہ وہاں موجود ہے. بعض لوگ نے لکھا ہے ان کے بارے میں ستارہ پرست تھے, بعد نے لکھا ہے کہ اللہ کے کسی نبی کو ماننے والے تھے اور بعد میں گمراہی میں مبتلا ہو گئے. بہر یہ ابھی بھی گروہ صابیوں کا موجود تھا عراق میں. نصارہ عیسائی مجوسی جو ایران میں تھے آگ پرست. فرمایا کہ جتنے گروہ ہیں تو ظاہر ہے اسی طرح آخر میں مشرک مکہ کے مشرکین عرب یا مشرک قریش, یہ جتنے گروہ ہیں یہ سارے اپنے آپ کو حق کہہ رہے ہیں, ہر کوئی کہہ رہا ہے میں سچا ہوں, دوسرا جھوٹا ہے. فرمایا کہ ان کے اس اختلاف کا فیصلہ ان کے درمیان اللہ قیامت کے دن کرے گا. میں نے پہلے بھی بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے ان مذہبی اختلاف کے فیصلے کا دن آخرت رکھا ہے, قیامت کے دن یہ سارے فیصلے ہوں گے, دنیا میں نہیں ہوں گے. فرمایا کہ اللہ گواہ ہے, دیکھ رہا ہے سب کو. پھر فرمایا کہ کیا انہوں نے دیکھا نہیں کہ اللہ ہی ہے جس کو وہ سب سجدہ کر رہے ہیں, جو آسمانوں میں ہیں, زمین میں ہیں, اور سورج اور چاند اور ستارے اور پہاڑ اور درخت اور جانور اور بہت سارے لوگ بھی, اور بہت سارے ہیں کہ جن پہ عذاب واجب ہو چکا ہے, اور جسے اللہ رسوا کر دے اسے کوئی عزت نہیں دے سکتا, اور اللہ کرتا ہے جو چاہتا ہے. بہت سارے لوگ بھی, مطلب
क्या मतलब, बहुत सारे लोग भी सजदा कर रहे हैं, यानी बहुत सारे हैं जो रजाकाराना सजदा कर रहे हैं अल्लाह के सामने। बाकी सब में देखे ये नहीं कहा कि सूरज कुछ चांद, कुछ सूरज, कुछ सितारे, नहीं, वो सब सजदा रहते हैं, इसलिए कि उनके पास से कोई अख्तियार नहीं है। लेकिन इंसान है कि जिनको अख्तियार दिया गया है शिरक का, कुफर का, ईमान का, तो इसलिए फरमाया कि इंसानों में से बहुत से हैं जो अपनी मर्जी से अल्लाह को सजदा कर रहे हैं, और कुछ हैं जो नहीं कर रहे, जो नहीं कर रहे उन पर अजाब वाजिब हो चुका है। आयत नंबर 1910 जो है, इसमें फरमाया कि ये दो ग्रोह हैं, हादान खसमान इख्तसमु फी रब्बिहिम, ये दो ग्रोह हैं जिनका इनके रब के बारे में झगड़ा है। कौन मुराद है दो ग्रोह हैं? एक वादे तो ये है कि मुसलमान और काफर, जो उस वक्त दो ग्रोह थे, वादे दो जमातें। रब के बारे में झगड़ा है क्या कि अल्लाह की इबादत कैसे हो? मुशरिकीन कह रहे हैं हम सही हैं, मुसलमान कह रहे हैं हम सही हैं, मुसलमान कह रहे हैं हम सही अल्लाह की इबादत कर रहे हैं, वो कह रहे हैं हम कर रहे हैं, वो कह रहे हैं हम अल्लाह के सही रास्ते पे हैं, ये कह रहे हैं हम हैं। फरमाया कि इनका झगड़ा हुआ ये, और फरमाया कि जिन्होंने कुफर किया है, एक ग्रोह जो काफरों का है, तो इनके लिए आग के कपड़े तैयार किए जा चुके हैं, और इनके सरों के ऊपर से खोलता हुआ पानी डाला जाएगा, और वो पानी इनके पेटों में जो कुछ भी होगा उसको गिला देगा, और इनकी खालों को भी, और ऊपर से लोहे के हथौड़े होंगे इनको मारने के लिए, और जब भी ये गम से उसमें से निकलना चाहेंगे तो इन्हें वापस लौटा दिया जाएगा, और कहा जाएगा कि आग के अजाब का मजा चखो। बेशक अल्लाह दाखिल करेगा उन लोगों को जो ईमान लाए। दूसरा ग्रोह फरमाया कि जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमाल किए, उन्हें अल्लाह ऐसे बागों में दाखिल करेगा जिनके अंदर नहरें बह रही होंगी, वहाँ उन्हें सोने के कंगन और मोती का जेवर बनाया जाएगा, और उनका लिबास वहाँ रेशम का होगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाया करते थे कि ये आयत हमारे बारे में नाजिल हुई। एक तो यह है ना वाज़े तर्जुमा कि मुसलमान और काफर दो जमातें। हज़रत अली कहा करते थे कि ये आयत नाजिल हुई हमारे बारे में। क्या मतलब हमारे बारे में? कि जंगे बदर में आपको पता होगा कि रसूल सल्लम ने सबसे पहले अपने रिश्तेदारों को कहा निकलें जंग के लिए। शुरू में तो कुरैश की तरफ से जब आए उतबा, शायबा और वलीद, तो उन्होंने ललकारा मुकाबले के लिए, तो मुसलमानों की तरफ से कुछ अंसार के नौजवान निकले, तो उन्होंने कहा नहीं नहीं हमारे, हम पल्ला लोगों को लाएं, अंसार को मतलब कम तर समझते थे अपने आप से, हमारे मुकाबले में कुरैश के लोग आएँ। तो फिर रसूल सल्लम ने हुक्म दिया हजरत अली को निकलने का, हजरत हमजा को और उबैदा को, ये तीनों रसूल सल्लम के ख़ानदान के लोग थे, करीबी रिश्तेदार थे। तो कुरैश के तीनों आदमी कत्ल कर दिए गए, और मुसलमानों की तरफ से जो निकले इनमें हजरत उबैदा जो थे वो ज़ख्मी हुए, बाद में शहीद हो गए। हजरत अली और हजरत हमजा ने कत्ल किया, ज़ख्मी भी नहीं हुए। तो हजरत अली क्या कहते हैं, इससे मुराद ये दो ग्रोह हैं जो मुबारजत के लिए निकले जंगे बदर में। एक हम मुसलमानों की तरफ से निकले तीन, और उधर से कुरैश की तरफ से जो तीन है, ये दो ग्रोह मुराद हैं। और बहरहाल ये भी हो सकते हैं, लेकिन सारे बहरहाल काफर भी मुराद हैं इससे। और फरमाया कि ये ईमान लाने वाले जिनका पीछे जिक्र हुआ कि वो जो बागों में दाखिल होंगे, अगली आयत में इन्हीं से मुंसलिक है कि इनकी रहनुमाई की गई पकीदा बात की तरफ, और इनकी रहनुमाई की गई उस हस्ती के रास्ते की तरफ जो हमीद है। बेशक जिन लोगों ने कुफर किया और अल्लाह से रास्ते से रोकते हैं, और मस्जिद हराम से, वो मस्जिद हराम के जिसको हमने तमाम लोगों के लिए बराबर रखा है, और उसमें बाहर से आने वाला और मुकीम बराबर है, और जो इसमें कजरवी और जुल्म का इरादा करेगा तो उसे हम दर्दनाक अजाब का मदा चखाएंगे। अब ये इशारा किसकी तरफ है? कुरैश का जुर्म बताया कि ये जिन्होंने कुफर किया और अल्लाह के रास्ते से रोक रहे हैं, अल्लाह के दीन से रोक रहे हैं, और मस्जिद हराम से रोक रहे हैं, उस मस्जिद हराम से रोक रहे हैं कि जिसमें हमने बाहर से आने वाले और मुकीम को बराबर का हक दिया है। उसमें कोई ये नहीं कह सकता जी मैं मक्की हूँ, मैं कुरैशी हूँ, मैं फलां हूँ, मेरा हक बराबर है, या आज को कहे जी मैं मक्का कराने वाला हूँ तो बाहर से आने वालों से मेरा हक ज़्यादा है। नहीं, ये अल्लाह का घर है, सब बराबर है। कोई बाहर से आ रहा, कोई अफ्रीका से आ रहा है, कोई ऑस्ट्रेलिया से आ रहा है जी, मलेशिया से आ रहा है, हिंदुस्तान पाकिस्तान से आ रहा है, कोई सऊदी है, रियाद से गया हुआ है, जद्दा, सब के हक बराबर है। कोई ये नहीं कह सकते मैं ये हूँ, मैं सब बराबर है, अल्लाह का घर है। और इसी तरह अल्लाह के हर घर में सब बराबर होते हैं, अमीर फकीर जो भी आ जाए
सब बराबर हैं, यहाँ किसी के लिए कोई वो तमीज़ नहीं होगी कि ये फलाँ है और ये फलाँ है। तो फरमाया कि अल्लाह के मस्जिद हराम से रोक रहे हैं जिसको हमने बराबर रखा है सब के लिए, तो यहाँ किसी को रोका जा सकता है तो उससे रोक रहे हैं, कितना बड़ा जुर्म है। फरमाया कि जो इसमें मस्जिद हराम में कोई जुल्म का इरादा करेगा, इल्हाद बेदीनी का, तो हम उसे दर्दनाक अजाब का मदद सिखाएंगे। इसका मतलब है कि यहाँ गुनाह की सजा भी ज़्यादा है। जैसे आप रमज़ान में देखते हैं ना कि नेकी का अजर बढ़ जाता है, और हरम में एक नमाज जो है वो एक लाख नमाज के बराबर है, बढ़ गया ना अजर नेकी। और इसी तरह यहाँ गुनाह की सजा भी ज़्यादा होगी, अल्लाह के घर में जो गुनाह करेगा, और यहाँ पर इरादा किया गुनाह करने पहले इरादा सिर्फ जिसने किया तो उसको भी फरमाया कि दर्दनाक सजा अजाब हम देंगे। फिर काबा की तामीर का मकसद बयान फरमाया कि जब हमने इब्राहिम को इस घर की ये जगह बताई इस ताकीद के साथ कि मेरे साथ किसी को शरीक न ठहराना, इस घर की जगह बताई वही बगवान अल इब्राहिम मकान अल बैत। मैंने पहले भी शायद इशारा किया था कि काबा की तामीर के बारे में एक राय यह है कि फरिश्तों ने तामीर किया, दूसरी है कि हज़रत आदम ने तामीर किया। तो बहरहाल हज़रत इब्राहिम ने जब किया तो पहले बुनियादें मौजूद थी, उसी पे बुनियादें उन्होंने उठाई। वही यरफाउ इब्राहिम अल कवायद, जब वो बुनियादें उठा रहे थे, यहाँ फरमाया कि जगह हमने बता दी अल्लाह के घर की ये बुनियाद है, तो उस वक्त बता दिया गया कि इस घर का मकसद क्या है इसकी तामीर का, कि मेरे साथ किसी को शरीक न ठहराना, इस घर में सिर्फ अल्लाह की बंदगी होगी, और इस मेरे घर को तवाफ़ करने वालों, क़याम करने वालों और रुकू सजूद करने वालों के लिए पाक रखना। यहाँ पाकी से मुराद दोनों किस्म की पाकी है, ज़ाहरी निजास्तों से भी पाक रखना, और असल यह कि बातनी निजास्तें कुफर और शिरक निफाक बुराइयाँ अखलाकी बुराइयाँ उनसे, लेकिन ज़ाहिर है अल्लाह के घर की ज़ाहरी पाकीज़गी भी होनी चाहिए, सफाई और ये हर किस्म की गलाजतों से उसे पाक किया जाए। इसी तरह खुशबू का अहतमाम, अल्लाह के घर में इस तरह पाक हो, खुशबूएँ आ रही हों, बेहतरीन माहौल हो, और फिर अखलाकी निजासतों से भी पाक हो। तो यहाँ सबसे पहले जो फरमाया कि मेरे घर को पाक करें किसके लिए, तवाफ करने वालों के लिए, तो इससे साबित होता है कि अल्लाह के घर में सबसे बड़ी इबादत तवाफ है। उसके बाद जी क़याम और रुकू सुजूद बाद में आते हैं, सबसे बड़ी इबादत क्या है, तवाफ। इसलिए उलमा ने कहा है कि आम मस्जिद में अब दाखिल हों तो तहियतुल मस्जिद पढ़ते हैं, या आम अलात में नफल, तो बैतुल्ला में जो शख्स है जितना ज़्यादा से ज़्यादा मौका मिलता है तवाफ़ करें, फ़र्ज़ नमाज पढ़ें, बाकी ज़्यादा से ज़्यादा तवाफ़ करें। और हज़रत इब्राहिम को हुक्म उस वक्त अल्लाह ताला ने दिया कि वाज़न फिन्नास बिल हज, लोगों में हज की मुनादी कर दें, घर के तमीर के बाद हुक्म हुआ लोगों में हज की मुनादी कर दें, तो आपके पास लोग आएंगे पैदल भी और ऐसी लागर सवारियों पे कि जो दूर दराज से सफ़र करके आएंगी। फरमाया कि आप मुनादी करें और लोग ऐसे आएंगे कि पैदल भी आएंगे अल्लाह के घर का हज करने, और दूर दूर से आएंगे इतना लंबे सफ़र करके उनकी सवारियां लागर हो चुकी होंगी, ताकि वो अपने लिए देखें फ़ायदे, यहाँ अल्लाह ने उनके लिए हज में कितने फ़ायदे रखे हैं, और चंद मालूम दिनों में वो अल्लाह का नाम लें उन जानवरों पे जो अल्लाह ने उन्हें रिज़्क़ के तौर पे दिए हैं, और उसमें से ख़ुद भी खाएं और फाका कश फ़कीर को भी खिलाएं। जानवरों पे अल्लाह का नाम लें, यानी यहाँ आकर कुर्बानी करें, अल्लाह ने जो रिज़्क़ के लिए जानवर दिए हैं उन जानवरों को अल्लाह के नाम पे ज़बह करें। तो ये भी देखिए अल्लाह की इबादत की अजीम शक्ल है। तो उस वक़्त तो लोग ना जानवर लाते थे बाकायदा, पीछे आए थे गुजर चुके हैं सूरह माईदा में भी, उन जानवरों का एहतराम होना चाहिए जो अल्लाह के घर जा रहे हैं, कलादा गले में डाला हुआ कि अल्लाह के घर जा रहे हैं, कुर्बानी के जानवर, एहतराम होना चाहिए जी। तो जानवर इस तरह लोग लाते थे, तो क्योंकि ये रिज़क एक निशानी थी कि अल्लाह ने ये रिज़क दिया है और हम इसको अल्लाह के नाम पे ज़बह कर रहे हैं अपने रिज़क की कुर्बानी। तो एक तो ये कुर्बानी का हुक्म दिया, और फरमाया कि ये कुर्बानी का गोश्त जो है उसमें से वो खुद भी खाएँ और फ़कीर लोगों को भी खिलाएँ। फिर और क्या करें, फिर वो अपने मैल कुचैल को दूर करें और अपनी नज़रें पूरी करें, और फिर इस कदीम घर का तवाफ करें। ये हज के अहकाम हैं, मैल कुचैल दूर करें, जब यानी दस ज़िलहज्जा को सर मुंडवाएं,
जी नहाएं अब जी कुर्बानी के बाद, और फिर कुर्बानी के बाद जी क्या करें, तवाफ़ करें कदीम घर का। ये तवाफ़ कौन सा है, ये तवाफ़ ज़ियारत है जो हज का रुकन है, कि जब हाजी आते हैं अरफात से और फिर मज़दलफा में ठहर कर तो 10 को वो आकर कंकरियाँ मारें, कंकरियाँ मारने के बाद फिर कुर्बानी करें, कुर्बानी करके फिर नहाएं धोएं इहराम बदल के और फिर तवाफ़ करें अल्लाह के घर का, तवाफ़ ज़ियारत मुराद है। फरमाया कि ये तो हैं हज के अहकाम, और जिसने अल्लाह की हुरमतों की तादीम की तो वह उसके लिए बेहतर है उसके रब के यहाँ, यानी जो अल्लाह की हुरमतें हैं जिन चीज़ों को अल्लाह ने मुहतरम ठहराया है तो उनका एहतराम होना चाहिए, उनकी तादीम होनी चाहिए। और तुम्हारे लिए मवेशी जानवर हलाल किए गए सिवाय उनके जो तुम्हें बता दिए गए हैं, मुर्दार और जितने हराम हैं। बुतों की नजासत से इज्तनाब करो, और कौले जूर से, कौले जूर से बनाते झूठी गवाही या झूठ बोलना, झूठी गवाही सब इसमें शामिल है। अल्लाह के लिए यकसू होकर उसके साथ किसी को शरीक न ठहराते हुए, और जिसने अल्लाह के साथ शिर्क किया तो उसका हाल ऐसे होगा जैसे कोई आसमान से गिरा और परिंदे उसे उछकलें या हवा उसे उठाकर किसी तबाहकुन जगह में डाल दे, रेजा रेजा कर देने वाली जगह में डाल दे। तो शिर्क करने वाले की मिसाल दी कि जो शिर्क करता है उसका हाल ये होता है कि जैसे कोई आसमान से गिरता है और वहाँ से परिंदे उचक लेते हैं उसे, या हवा उसे उठा के ऐसी जगह फेंकती है कि जहाँ रेजा रेजा हो जाता है। तो ये मिसाल है शिर्क करने वाले की, कि देखें जो एक अल्लाह को छोड़कर, हज़रत यूसुफ़ ने जो कहा ना अरबाब मुतफर्रिकून खैरुन अम अल्लाह الواحد القهار, क्या एक अल्लाह बेहतर है जी या बहुत सारे जो तुमने खुदा बना रखे हैं। तो जो शिर्क करता है उसका हाल फिर यही होता है, कोई उचक के इधर ले जा रहा है, कोई इधर ले जा रहा है, कोई कहता है फलां जगह चढ़ाओ तो ठीक हो जाएगा, वहां कुछ नहीं हुआ उधर जाओ। मुमकिन है किसी के आप अगर पूरा सर्वे करें, रिपोर्ट बनाएं, कोई थोड़ी सी तकलीफ थी तो वह 100 जगहों से आ चुका होगा, होकर रोजाना इधर, दूसरे दिन इधर, दूसरे दिन इधर, वह है कि परिंदे उचक के इधर फेंक रहे हैं, इधर फेंक रहे हैं, इधर फेंक रहे हैं, और कभी हवा उठा के फिर ऐसी जगह फेंके कि सत्या नाश हो जाएगा। ये हाल होता है उन लोगों का जो शिरक करते हैं, अल्लाह के साथ शरीक ठहराते हैं। ये तो है शिरक के बारे में। और जो अल्लाह के शायर का की तादीम करेगा तो ये दिलों के तकवा से तल्लक रखने वाली चीज़ है, यानी जो शायर शायरा की जमा है, शायरा से मुराद वो जगह हैं जो अल्लाह ने अपनी इबादत के लिए मुकर्रर की हैं, या जैसे जानवर कुर्बानी का वो भी एक इबादत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है, तो इन चीज़ों का की भी तज़ीम होनी चाहिए। और इनके मुकाबले में भी और चीज़ें ना बना दी जाएँ। अब देखें ना अल्लाह के घर का हज है, तो अब अल्लाह के घर के मुकाबले में हज शुरू हैं, ये उरस जो हो रहे हैं हज हैं बाकायदा हज हैं। और आम दिनों में जो ज्यारतें होती हैं वो उम्रे हैं, फिर वहाँ भी जाके कुर्बानियाँ दी जा रही होती हैं, अल्लाह के घर के मुकाबले में बाकायदा कुर्बानियाँ दी जा रही हैं, और वहाँ की भी तज़ीम है जी, कि जैसे अल्लाह के घर को चीज़ है बैतुल्ला में आप शिकार नहीं कर सकते जी, इसी तरह आप देख रहे किसी कब्र है में, ये कब्र है जी, यहाँ आपने दरख्त नहीं काटना, ये मिसवाक भी नहीं काटनी यहाँ से, ये कब्र है बड़े गोया के अल्लाह के घर की तरह, यहाँ ना दरख्त काट सकते हैं, ना घास काट सकते हैं, परिंदा है शिकार नहीं कर सकते, ये तो अल्लाह के घर के मुकाबले में ले आए ना अजमत। और तो यही शिरक है सारी चीज़ें। फरमाया कि इन जानवरों में तुम्हारे लिए बहुत सारे फ़ायदे हैं एक मुकर्रर वक़्त तक, यानी जब तक जानवर कुर्बानी उसकी नहीं हो जाती तो उस वक्त तक तुम उससे फ़ायदे उठा सकते हो, सवारी भी कर सकते हो, दूध भी पी सकते हो, फिर उसका उसकी जगह जो है वो कदीम घर है यानी बैतुल्ला है, वहाँ उसे ले जाकर कुर्बानी करनी होगी। और हर उम्मत के लिए हमने कुर्बानी का एक तरीका रखा है ताकि उनको अल्लाह ने जानवरों का जो रिज़क दिया है उसमें पे वो अल्लाह उन पर वो अल्लाह का नाम लें, तुम्हारा माबूद एक ही माबूद है, तुम उसी के फरमा बरदार बनो, और खुदा के आगे झुकने वालों को खुशखबरी दे दीजिए। वो लोग कि जब अल्लाह का जिक्र किया जाता है तो उनके दिल दहल जाते हैं, और जो मुसीबत उन्हें आती है उस पर वो सब्र करने वाले हैं, और नमाज कायम करने वाले, और जो रिज़क हमने उन्हें दिया उसमें से खर्च करते हैं। ऊंट को हमने तुम्हारे लिए शायरुल्लाह में रख दिया है, उसमें तुम्हारे लिए बड़ी खैर है, बड़े फ़ायदे हैं, यानी ऊंट को भी हमने कुर्बानी के जानवरों में शामिल कर दिया है। ऊंट के बारे में यहूदी कहते थे आराम है, तो यहूदियों ने बड़ा इतराज़ किया, ऊंट देखे उन्होंने उस पर कुर्बानी में शामिल कर दिया। फरमाया कि ऊंट को भी हमने शायरुल्लाह में शामिल कर दिया, यानी वो ऊंट जो कुर्बानी के लिए लाया जा रहा है तो शायरुल्लाह में से है। तो फरमाया कि इसमें बड़े फ़ायदे हैं तुम्हारे लिए, ऊंट ऐसा जानवर है
कि अल्लाह ने इसके इसमें फ़ायदे ही फ़ायदे रखे हैं, जैसे खजूर का दरख्त है ना, जिसको शजरा तैयबा कुरान ने कहा है कि इसकी कोई चीज़ ज़ाया नहीं होती, ऐसा दरख्त है, इसका तना, इसकी पत्ते, इसकी टहनियाँ, इसकी गुठलियाँ, इसका हर चीज़ काम आती है। इसी तरह ऊँट ऐसा जानवर है कि जिसमें इतनी अल्लाह ताला ने खैर रखी है कि इसकी भी एक एक चीज़ इस्तेमाल की जाती है। एक वक्त देखें जानवर आया जिसमें सवारी भी हो रही, अब गाय है दूध देती है लेकिन सवारी तो नहीं ना होती जी, और क्या उसकी ऊन इस्तेमाल करते हैं? नहीं जी, ऊँट पे सवारी भी हो रही है, ऊँटनी का दूध भी पिया जा रहा है, जो उसकी ऊन है हर साल निकाल के उससे जी उसका लिबास बनाया जा रहा है, गर्म इंतहाई मुफीद जी, तो पानी वो छः छः दिन अफ्ताना पिए कोई परवाह नहीं, स्टॉक कर लेता है, इतनी अल्लाह ने उसके अंदर सलाहियतें रखी हैं, तवील सफ़र करता जा रहा है, जितना चाहे उस पर वजन लादना हो बिठा के लाद लें ऊपर उठ जाएगा, इतने फ़ायदे अल्लाह ने रखे हैं। तो फरमाया कि ये जानवर जो है इसमें अल्लाह ने खैर रखी है, ये नेमत है अल्लाह की, तो इसलिए इस नेमत पर अल्लाह का शुक्र अदा करो, कुर्बानी करो इसको अल्लाह के नाम पर। तो फरमाया कि इसको खड़ा करके इस पर अल्लाह का नाम लो, और जब ये अपने पहलू पर गिर जाए तो उसमें से खाओ, और उनको भी खिलाओ कि जो कनात किए हुए हैं, और उनको भी जो सवाल करते हैं। सवाल ही दो तरह के होते हैं, एक जो आगे आके मांग रहे हैं, एक के जो कनात करके बैठे हैं मांग नहीं रहे फ़कीर हैं, उनको भी खिलाओ। और फरमाया कि इसी तरह हमने इसको तुम्हारे लिए मुसख़र कर दिया, किसको? ऊँट को, तुम्हारे फ़ायदे में लगा दिया, तुम्हारे हवाले कर दिया ताकि तुम शुक्रगुजार बनो। फरमाया कि अल्लाह के पास इनका गोश्त नहीं पहुँचता हो ना ही खून, बल्कि उसके पास तो तुम्हारा तकवा पहुँचता है। इसी तरह फरमाया कि हमने इन जानवरों को तुम्हारे लिए मुसख़र कर दिया ताकि अल्लाह ने जो हदायत तुम्हें दी है इस पर तुम उसकी बड़ाई बयान करो, और जो नेकोकार है उनको खुशखबरी दे दो। इसके बाद जो आयात हैं 38 से आगे, ये आयात मक्की हैं, मदनी हैं, इनके तो मदनी होने में कोई शक नहीं। और ये पहले वाली जो हैं इनमें मैंने बताया था एक राय यह है कि ये भी मदनी है और दूसरी यह है कि ये मक्की है, ज़ाहिर यही होता है कि ये मक्की हैं। और अब जो आगे 38 से आगे आयात हैं वो मदनी हैं। इस आयत में मुसलमानों को जहाद की इजाज़त दी गई, जंग की इजाज़त दी गई। मक्की ज़िंदगी में मुसलमानों पे पाबंदी थी, कुफू अईदियकुम अकीमुस्सलाह, नमाज कायम करो हाथ रोक के रखो, यानी जुल्म होता है तो होने दो, तुम्हें मारा जाता है मारे, मारा जा रहा है आगे से आप हाथ नहीं, दिफा की भी इजाजत नहीं, एक होता ना एकदम आगे बढ़ के आप किसी को मारें जंग करें, नहीं, दिफा की भी इजाजत नहीं थी, मार रहा है मार देने, अजियत देता है दें, आप आगे से हाथ भी नहीं उठाएंगे। और इसमें बहुत बड़ी हिकमतें थी कि जब आदमी कमजोर है, ताकत नहीं है, दिफा अपना नहीं कर सकता, तो उसमें बेहतर है को मजलूम बने, मजलूम बने, जालम ज़्यादा देर जुल्म नहीं कर सकता मजलूम पे, सारी दुनिया उसके खिलाफ हो जाएगी। अब जालम की एक अजीब नेचर होती है, जालम ये चाहता है कि मजलूम जिस पे वो जुल्म कर रहा है तो कोई ना कोई बहाना तराशता है कि इसने वो, जैसे वो है ना वो शेर ने वो बकरी के बच्चे को कहा तुमने मेरा पानी गंदला कर दिया, उसने कहा आप ऊपर हैं मैं नीचे हूँ, मैं पानी तो उधर से आ रहा था, तो आप ऊपर खड़े हैं, आप ऊपर हैं पानी उधर से आ रहा है, मुझे कह रहे हैं पानी गंदला कर दिया, पानी तो आपकी तरफ से आ रहा है, बात करने वाली, उसने कहा तुम्हारी माँ ने किया होगा जी, बहाना चाहिए, हर जालिम को बहाना चाहिए होता है, कोई जालिम दुनिया में ऐसा नहीं नजर आएगा जो जुल्म करे और बहाना ना तराशे, वो बहाने हालांकि गैर माकूल है पानी गंदले करने वाले की तरह, गैर माकूल जालिमाना होंगे, आदमी हैरान हो जाता है ऐसे ऐसे उधर ढूंढे जाएंगे, इल्जाम लगाए जाएंगे, होता है सब कुछ होगा, लेकिन जालिम बहाना चाहता है। और सबसे आसान बहाना जालिम के लिए क्या होता है कि मजलूम आगे से थोड़ा सा हाथ हिला दे, बस उसने हाथ हिला तो वो हाथ हिला, इसे मार दिया, मार दिया मार दिया मार दिया, क्या कर दिया कर दिया, इसने मुझ पर हमला किया, ये मारना चाहता था, कत्ल करना चाहता था जी, इसने तो ये इतने कत्ल कर दिए, ये कर दिए, तो फिर जुल्म के लिए और ज्यादा छुट्टी मिल जाएगी। आज देख रहे फलस्तीन में जो कुछ हो रहा है, ऐसे जैसे पता नहीं कितने यहूदी मर गए हैं और इब्तदा फलस्तीनियों ने की है और मार रहे हैं उनको, और दिन रात यहूदी पता नहीं कत्ल हो रहे हैं और उनको मजलूम बनाया हुआ है, और जालिम कौन है? फलस्तीनी है ना, सारी दुनिया इसी तरह वो कर रही है।
हालांकि सबको पता है इब्तदा किसने की, क्यों की, क्या हो रहा है, क्या तो इस ये हमेशा एक जुल्म जालिमों का तरीका होता है। तो जब आप दिफा कर सकते हैं सही तरह करें, फिर तो जैसे मुसलमानों ने किया बदर में और उसके बाद खत्म, फिर जालिमों को सबक सिखाया जाए मैदान जंग में। लेकिन जब तक आप कुछ नहीं है, ताकत नहीं है, हाथ ना उठाएं, फिर आपको जालिम बना दिया जाएगा, दहशतगर्द बना दिया जाएगा, मारा भी जाएगा, दहशतगर्द भी बना दिया जाएगा, जो आज हो रहा है दुनिया में। तो इसलिए मुसलमानों को हुक्म दिया गया था कि हाथ ना उठाएं, दिफा भी ना करें, बिल्कुल जुल्म जो इन्होंने करना करने दें इनको। अच्छा, होता रहा जुल्म मक्का में, मारा गया, सताया गया, मुसलमानों ने हिजरत की। अब मदीना में आकर इजाजत दे दी गई, किसकी? दिफा की, दिफा की इजाजत दी गई। आज देखें, बेशक अल्लाह दिफा करता है उन लोगों की तरफ से जो ईमान लाए, और अल्लाह हर खाइन और नशुकरे को पसंद नहीं करता। जो खाइन नशुकरे लोग हैं उनको अल्लाह पसंद नहीं करता। इजाजत दी गई, इजाजत दे दी गई उन लोगों उसको जिनसे जंग की जा रही थी, किसकी? दिफा की इजाजत दे दी गई, इसलिए कि उन पर जुल्म किया गया और बेशक अल्लाह उनकी मदद पर कादर है। इजाजत दे दी गई बस जिन पे जुल्म किया गया। किस चीज की इजाजत दे दी गई? दिफा की इजाजत दे दी गई कि जुल्म कर रहा है तो आप अपना दिफा करें, को मारता है तो आप भी मारें उसको। तो ये दिफा की इजाजत दी गई कि जो अब जुल्म करता है, अब आप गर्दन नीचे नहीं करेंगे आगे कि जुल्म कर रहे हैं, अच्छा जी मार लें, हम हाथ नहीं उठाएंगे। अब थप्पड़ मारता है उस तरह के थप्पड़ मारें, या दूसरे लफ्जों में ईंट का जवाब पत्थर से दें, ताकत अब इस्तेमाल होगी। इसलिए कि जो जालिम मुजरम थे जिन्हें ढील दी गई और इतना उन्होंने जुल्म किया, अब उन उज्जत पूरी हो चुकी है, अब मुसलमानों के अंदर इतनी ताकत है कि वो लड़ सकते हैं, तो अल्लाह उनकी मदद पे कादर है। अब देखें मक्का में क्यों नहीं कहा गया, मक्का में रहते हुए कि आओ उठो दिफा करो, अल्लाह तुम्हारी मदद पे कादर है। ताकत नहीं थी, तादाद ही थोड़ी थी, मुमकिन नहीं था लड़ना, इल्ला ये कि अल्लाह फरिश्ते भेजे, तो फिर तो गैब का पर्दा हट जाएगा, वो मुमकिन नहीं है। तो इसलिए अल्लाह की सुन्नत ये है कि उस वक्त मुसलमान लड़ेंगे जब कुछ तैयारी हो, लड़ने के काबिल हो। अब लड़ सकते थे, तादाद ही थोड़ी थी ना, असला तो एक जैसा था, उधर तलवारें हैं, इधर भी तलवारें हैं, उधर नेजे हैं, इधर भी नेजे हैं, जी तादाद ही कम है ना, तो तादाद में तो अल्लाह मदद करता है। लेकिन ये तो नहीं कि एक तरफ F-16 आ रहे हैं और आप नीचे जी बंदूक लेके खड़े हैं, अच्छा जी मैं, ये तो बहुत फर्क है ना। फिर अल्लाह ताला को पर्दा चाक करके मुदाखलत करनी पड़ेगी, वो अल्लाह की सुन्नत नहीं है। तो इसलिए इस हालत में अल्लाह कहता है कि नहीं, आप बैठें, जुल्म होने दें, बर्दाश्त करें, जब ताकत हो तो फिर सही तरह मैदान में आके लड़ें। तो ये फरमाया कि अल्लाह इनकी मदद पे कादर है। ये वो लोग हैं, देखें जी, सुनाया जा रहा है दुनिया को कि मुसलमान आज मजलूम हैं, जालिम कौन है? काफर, जिनके आज इजाजत दी गई है इनके खिलाफ कार्रवाई की, ये जालिम है। फरमाया कि ये वो लोग हैं जिन्हें आज इजाजत दी जा रही है दिफा की, जिन्हें उनके घरों से नहक निकाला गया, इसके सिवा उनका कोई कसूर नहीं था। उन्होंने कहा कि अल्लाह हमारा रब है जी। अब देखिए ना, बिलाल, सुहेब, खब्बाब, किसी को उन्होंने चोरी की थी, किसी बुत को तोड़ा था, किसी बुत के गुस्ताखी की थी, कुछ जाकर कुछ नहीं, क्या कसूर क्या है? उन्होंने कहा जी हम अपने रब की इबादत करना चाहते हैं। नहीं जी, हम नहीं इबादत की इजाजत देंगे। मारा जा रहा है, मारा जी बिलाल को मारा जा रहा है, आपके अंगारों पे क्यों लिटाया हुआ जी, इन्होंने कत्ल किया? नहीं। क्यों जी? ये कहता जी मैं अपने रब की इबादत करूंगा अपनी मर्जी से। तो ये करने दें, अपनी मर्जी से करना चाहते हैं, आपको क्या तकलीफ है? हम नहीं करने देंगे। सताया जा रहा है, सताया जा रहा है जी, आपके अंगारों पे तत्ती रेत पे लिटाया जा रहा है, क्या कसूर है? ये कहता जी मैंने अपने रब की इबादत करनी। भी तुम्हारे बुतों को तो नहीं तोड़ रहे ना, तुम करो अपने बुतों की इबादत, तुम्हें को रोक रहा है बुतों की इबादत से? कोई नहीं रोक रहा, सिर्फ वो कहते हैं कि हमने अपने मर्जी से अपने रब की इबादत करनी। नहीं, हम इन्हीं की इबादत करवाएंगे तुमसे। तो जबर किधर आया? जबर इस्लाम की तरफ से हुआ या कुफर की तरफ से हो रहा था जी? जबर कुफर की तरफ से हो रहा था, और पूरी इंसानी तारीख में हमेशा हमेशा जबर कुफर की तरफ से हुआ है। और आज भी अगर इस्लाम में जहाद ना हो तो जबर कुफर की तरफ से होगा, कोई अल्लाह की बंदगी की इजाजत नहीं देगा। तो इसलिए इस जबर को, जो जबर कुफर की तरफ से होता है, उस जबर को खत्म करने के लिए अल्लाह ताला कह रहे हैं कि मुसलमानों को इजाजत दे दी गई कि अब अगर उन पर कार्रवाई होती है तो वो जवाब दें, ताकि जो जालिम है, जुल्म करने वाले, उन्हें रास्ते से हटा दिया जाए। तो फरमाया कि ये वो लोग हैं मुसलमान कि जिन्हें उनके घरों से निकाला गया ना हक,
कोई जुर्म नहीं, सिवाय इसके कि उनका गला मारा रब है। और फरमाया कि अगर अल्लाह लोगों को एक दूसरे के जरिए रोकता ना, यानी अल्लाह एक ताकत के मुकाबले में ताकत ना लाए उसे रोकने के लिए, नीचा दिखाने के लिए, तो क्या होगा कि खानकाएं ईसाइयों की इबादतगाहें, यहूदियों के कनीसे और मस्जिदें जिनमें अल्लाह का नाम लिया जाता है कसरत से, ये सब बर्बाद कर दिए जाते हैं। फिर कोई इबादत की इजाज़त ना होती, खा वो ईसाइयों की ना ईसाइयों की खानकाएँ रहती, राहिबों की जो होती हैं, ना उनके गिरजे रहते हैं, ना यहूदियों के सलवात से मना दें, यहूदियों के जो कनीसे होते हैं वो, न मस्जिदें। तो इसलिए अल्लाह ने जहाद की इजाज़त दी कि अल्लाह की इबादत गाहों की हिफाजत हो, ज़ालिम इनको ना गिराएं। फरमाया कि अल्लाह ज़रूर उसकी मदद करेगा जो अल्लाह की मदद करेगा। अल्लाह की मदद करेगा यानी अल्लाह के दीन की मदद करेगा। अगर तुम अल्लाह के दीन की मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा, और बेशक अल्लाह कवी और अजीज़ है। फरमाया कि ये मुसलमान वो लोग हैं जिनकी आज अल्लाह मदद कर रहा है और जिनको आज जंग की इजाज़त दी गई। ये वो लोग हैं कि अगर हमने ज़मीन में इख्तदार देंगे तो ये नमाज कायम करेंगे, ज़कात देंगे, मारूफ का हुक्म देंगे, मुनकर से रोकेंगे, और अंजाम कार की कामयाबी अल्लाह के अख्तियार में है। तो ये मुसलमानों के बारे में बताया कि इख्तदार में आकर इस्लामी हुकूमत के ने क्या काम करने हैं। सबसे बुनियादी चीज़ नमाज कायम, जो अल्लाह का हक है, और लोगों के बंदों के हकूक में से ज़कात, ज़कात ली जाएगी, ज़कात देंगे, और बाकी हर भलाई का हुक्म दिया जाएगा, हर मुनकर से रोका जाएगा। जो भी अच्छाइयाँ हैं, भलाइयाँ हैं, जिनमें इंसानों के लिए बेहतरी है, इंसानों के लिए, नबातात के लिए, ज़मीन के लिए, माहौल के लिए, जानवरों के लिए, हर वो काम किया जाएगा जिसमें बेहतरी है, और हर वो काम जो बुरा है उसे रोका जाएगा। सारा समेट कर इसमें रख दिया दो लफ्ज़ों में कि मारूफ का हुक्म और मुनकर से रोका जाएगा। फरमाया कि याद रखें कि अंजाम कार की कामयाबी अल्लाह के हाथ में है। ये लोग जितना चाहें अब कोशिश कर लें, अल्लाह के दीन को नहीं रोक सकते। وَإِن يُكَذِّبُوكَ فَقَدْ كَذَّبَتْ قَبْلَهُمْ قَوْمُ نُوحٍ وَعَادٌ وَثَمُودُ وَقَوْمُ إِبْرَاهِيمَ وَقَوْمُ لُوطٍ وَأَصْحَابُ مَدْيَنَ وَكُذِّبَ مُوسَى فَأَمْلَيْتُ لِلْكَافِرِينَ ثُمَّ أَخَذْتُهُمْ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرِ فَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا وَهِيَ ظَالِمَةٌ فَهِيَ خَاوِيَةٌ عَلَى عُرُوشِهَا وَبِئْرٍ مُّعَطَّلَةٍ وَقَصْرٍ مَّشِيدٍ أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَتَكُونَ لَهُمْ قُلُوبٌ يَعْقِلُونَ بِهَا أَوْ آذَانٌ يَسْمَعُونَ بِهَا فَإِنَّهَا لَا تَعْمَى الْأَبْصَارُ وَلَكِن تَعْمَى الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَلَن يُخْلِفَ اللَّهُ وَعْدَهُ وَإِنَّ يَوْمًا عِندَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِّمَّا تَعُدُّونَ وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ أَمْنَيْتُ لَهَا وَهِيَ ظَالِمَةٌ ثُمَّ أَخَذْتُهَا وَإِلَيَّ الْمَصِيرُ قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنَّمَا أَنَا لَكُمْ نَذِيرٌ مُّبِينٌ فَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُم مَّغْفِرَةٌ وَرِزْقٌ كَرِيمٌ وَالَّذِينَ سَعَوْا فِي آيَاتِنَا مُعَاجِزِينَ أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَّسُولٍ وَلَا نَبِيٍّ إِلَّا إِذَا تَمَنَّى أَلْقَى الشَّيْطَانُ فِي أُمْنِيَّتِهِ فَيَنْسَخُ اللَّهُ مَا يُلْقِي الشَّيْطَانُ ثُمَّ يُحْكِمُ اللَّهُ آيَاتِهِ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عظيم الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم
ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يصغون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير بسم الله الرحمن الرحيم اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے فرمایا کہ اگر یہ لوگ اس کے باوجود آپ کو جھٹلاتے ہیں تو آپ سے پہلے بھی قومیں جھٹلا چکی ہیں قوم نوح اور ان سے پہلے قومیں جھٹلا چکی ہیں قوم نوح اور عاد اور ثمود اور قوم ابراہیم اور قوم لوط اصحاب مدین موسیٰ کو بھی جھٹلایا گیا تو میں نے ان سارے کافروں کو مہلت دی پھر میں نے انہیں پکڑ لیا اور دیکھ لو کہ میری پھر سزا کیسی تھی جب میں نے پکڑا تو پھر کیا انجام ہوا ان کا کتنی بستیاں ہیں جن کو ہم نے ہلاک کیا اور وہ ظالم تھیں اور وہ آج اپنی چھتوں پہ گری پڑی ہیں اور کتنی کنویں ہیں جو بیکار پڑے ہیں اور کتنے بڑے مضبوط محل ہیں جو اب بیکار پڑے ہیں یہ اللہ تعالیٰ نے جگہ جگہ نا تشبیہ دی کہ بستیاں گری پڑی چھتوں کے بالا آپ دیکھتے ہیں مومن کو کھنڈر دیکھے نا تو دیواریں کھڑی ہوں گی تھوڑی چھت گری پڑی پھر سب سے پہلے چھت گر جاتی نیچے اس طرح فرمایا کہ کتنے کنویں ہیں جو اب بیکار پڑے ہیں محل ہیں بڑے بڑے پڑے ہیں آج لوگ جاتے ہیں دیکھتے ہیں فلاں کا یہ محل تھا فلاں کا قصر تھا تو کدھر گئے وہ لوگ کیا یہ لوگ زمین میں چلے پھرے نہیں کہ ان کے ایسے دل ہوتے جن کے ذریعے یہ سمجھتے ایسے کان ہوتے جن کے ذریعے سنتے حقیقت یہ ہے کہ آنکھیں اندھی نہیں ہوتی وہ دل اندھے ہو جاتے ہیں جو سینوں میں ہیں اصل مسئلہ یہ نہیں کہ آنکھیں اندھی ہوتی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوتا ہے آدمی لیکن جب دل اندھے ہو جائیں تو آنکھیں کوئی فائدہ نہیں دیتی لیکن آنکھ تو ایک ٹول ہے اللہ نے یہ ٹول دیا نا انسان کو کان سن کے رپورٹ دے رہے ہیں یہ ہے آنکھ دیکھ کر بتا رہی یہ ہے اصل فیصلہ تو انسان کے دل و دماغ نے کرنا ہے نا آگے اگر دل و دماغ اندھے ہوں تو آنکھیں بتاتی رہیں کوئی فرق نہیں پڑے گا کان سناتے رہیں کوئی فرق نہیں پڑے گا
तो इसलिए फरमाया कि असल यह है कि वो दिल अंधे हो जाते हैं जो सीनू में, तो फिर आंखों के देखने से कोई फायदा नहीं होता। ये अजाब के लिए जल्दी मचाए हुए हैं, तो याद रखें कि अल्लाह अपने वादे के खिलाफ वर्दी नहीं करेगा। अजाब के लिए जो जल्दी थी ना, हर कोई कौम अजाब ले आए अजाब, तो इसका बताया कि एक मसला ये भी है, जरा अगला हिस्सा गौर से सुने कि अजाब के लिए जल्दी क्यों मचाए हुए हैं। फरमाया कि असल बात यह है कि तेरे रब का के हाँ का एक दिन जी इनके इनके गिनती के 1000 साल के बराबर है। तेरे रब के हाँ एक दिन इनके गिनती के 1000 साल के बराबर है। दुनिया में 1000 साल गुजरते हैं तो अल्लाह के यहाँ एक दिन है। तो अब यहाँ तो 1000 साल गुजर गए, लोग 1000 साल गुजर गए, भाई अल्लाह के यहाँ देख एक दिन गुजरा है। तो इसलिए फरमाया कि ये जल्दी ये मचाए हुए हैं कि अल्लाह के यहाँ जो है वो घड़ी और लगी है, इनके यहाँ घड़ी और लगी है, कैलेंडर इधर और है उधर और है। तो अल्लाह के यहाँ तो 1000 साल ऐसे है जैसे एक दिन गुजरा है। कौमों को तो देख रहे बड़ी लंबी जिंदगी दी जाती है। हजरत नूह की कौम 950 साल, 950 साल कि अल्लाह के हाँ का एक दिन भी नहीं गुजरा अभी। 1000 साल बताया ना, तो वहां 950 एक दिन भी नहीं गोया कि अल्लाह के कानून में अल्लाह के यहाँ की घड़ी के मुताबिक कौम नूह की 950 साल की दावत जो है पूरा एक दिन भी नहीं था। और बाद ऐसे दिन भी बताए जो 50,000 साल के बराबर है या इससे भी ज्यादा। तो ये फरमाया कि असल मसला ये है, इनके यहाँ तो बड़ी मुद्दत गुजर गई। फिर बताया कि जो अजाब के लिए जल्दी मचाए हुए, जरा सुन लें कि कितनी बस्तियां हैं जिनको मैंने मोहलत दी साल में, वो जुल्म कर रही थी, फिर मैंने पकड़ा और फिर मेरी तरफ पलट कर आना था। कह दीजिए क्या लोगों, मैं तो तुम्हारे लिए साफ साफ खबरदार कर देने वाला हूँ। और वो लोग जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल के लिए किए उनके लिए मगफरत और इज्जत का रिजक है, और जिन्होंने हमारी आयात को नीचा दिखाने के लिए दौड़ धूप की तो वो जहन्नम में जाने वाले हैं। फिर जो एक कश्मकश है हक और बातिल की, अल्लाह के रसूलों के खिलाफ जो जालिम उठते हैं साजिश करते हैं, उसके बारे में बताया कि आपसे पहले जो भी रसूल और नबी हमने भेजा तो वो कोई उनमें से ऐसा नहीं कि जब भी उसने कोई तमन्ना की तो शैतान ने उसकी तमन्ना में आरजू में रोड़े अटकाए, फिर शैतान जो गंद डालता है अल्लाह उसे मनसूख कर देता है और अपनी आयात को मुहकम करता है, और अल्लाह अलीम हकीम है। तो ये एक सुन्नत है अल्लाह ताला की। फरमाया कि जब भी अल्लाह का रसूल और नबी आता है तो वह तमन्ना करता है। क्या मतलब तमन्ना करता है? कि अल्लाह का दीन फैले, लोग ईमान लाएं, अपनी दावत देता है, लोगों को अल्लाह का पैगाम पहुंचाता है। शियातीन हरकत में आ जाते हैं, तो शियातीन क्या करते हैं, अपना प्रोपेगंडा शुरू कर देते हैं, गंद डालने की कोशिश करते हैं, ये इल्ज़ाम लगाओ, ये लगाओ, इनको बदनाम करो, लोगों को रोको। लेकिन बिलाखिर होता क्या है कि शैतान का डाला हुआ सारा गंद अल्लाह साफ कर देता है, साफ हो जाता है और अल्लाह की आयात मुहकम हो जाती है, अल्लाह का दीन गालिब हो जाता है। लेकिन वक्त लगता है, ऐसे मक्का में हुआ ना, बहुत प्रोपेगंडा इल्ज़ाम, आखिर अल्लाह का दीन गालिब होकर रहा। और फरमाया कि इसलिए मोहलत देता है अल्लाह, शैतान को मोहलत देता है ये सारी हरकतें करने की। आखिर जी शैतान को पकड़ के उठा के फेंके उन्हें देते, फरिश्ता जाए गंदन पकड़ लेते, ठीक करते हैं तुम अल्लाह के नबी की मुखालफत कर रहे हो। फरमाया कि हम खुद मोहलत देते हैं शैतान को, उसमें मकसद क्या, हिकमत क्या है? ताकि जो शैतान जो कुछ डालता है, यानी प्रोपेगंडा सारा गंद, शैतान जो कुछ डालता है उसको अल्लाह आजमाइश बना दे उन लोगों के लिए जिनके दिलों में बीमारी है, और जो संग दिल लोग हैं सख्त दिल, और बेशक जालिम जो हैं वो इख्तलाफ में बहुत दूर निकल गए हैं, झगड़े में। और ताकि वो लोग जान लें जिन्हें इल्म दिया गया कि हक है उनके रब की तरफ से, और वो इस पर ईमान लाएं और उनके दिल इसके आगे झुक जाएं, और बेशक अल्लाह ईमान लाने वालों की रहनुमाई करने वाला है सीधे रास्ते की तरफ। तो ये हिकमत फरमाया कि हम मोहलत देते हैं ताकि शैतान ये हरकतें करें, और जिनके दिलों में बीमारी होती है उनको शैतान की बातें बड़ी अच्छी लगती है, बड़ी पसंद है। हाँ भाई भी देख लीजिए इन्होंने कह दिया, आप जरा जवाब दे रहे हैं इसका, देखें फौरन उनको एक मौका मिल जाता है, बहाना मिल जाता है। हम तो देखें इसलिए ईमान नहीं ला रहे कि देखें ना जी वो इनकी हालत देख लें, वो फलाने देखें जो कुछ कहा है, तो फिर अब इसके बाद को गुंजाइश आए ईमान लाने की। तो ये फरमाया फितना आजमाइश बन जाती हैं चीज़ें उनके लिए, लेकिन इसी से अल ईमान पहचान लेते हैं। यानी याद रखें कोई हक की दावत ऐसी नहीं हो सकती शयातीन जिसे ठंडे पेटों बर्दाश्त कर लें। अगर आपने पहचानना हो हक और बातल का फ़र्क, तो जिसकी सख्त मुखालफत हो रही होगी ना शयातीन की तरफ से वो हक होगा, और शयातीन जिसको आगे बढ़ के आर पे ना रहे हैं वो हक नहीं हो सकता, वो बातल है। फरमाया कि जिन्होंने कुफर किया वो अब इसकी तरफ से मुसलसल शक्की में पड़े रहेंगे, यानी कुरान की दावत की तरफ से, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत की तरफ से,
यहां तक के क़यामत की घड़ी अचानक उन पे आ जाए या एक बांझ दिन का आजाब आ जाए, वो दिन के जो बड़ा बांझ होगा, कोई बांझ में कोई खैर नहीं उसमें होगी, उस दिन कोई भलाई, अजाब का दिन होगा। उस रोज बादशाही अल्लाह की होगी, वो इनके दरमियान फैसला करेगा, और जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमाल किए वो नेमत के बागों में होंगे, और जिन्होंने कुफर किया और हमारी आयात को जुटलाया ये वो लोग हैं कि जिनके लिए रसवा कुन अजाब है, और जिन्होंने अल्लाह के रास्ते में हिजरत की फिर कत्ल किए गए या मर गए तो हम उन्हें बेहतरीन रिजक देंगे, बेशक अल्लाह ही बेहतरीन रिजक देने वाला है, और अल्लाह उन्हें ऐसी जगह पर दाखिल करेगा जिसको वो पसंद करेंगे, और बेशक अल्लाह अलीम हलीम है। ये इस वजह से है कि जिसने बदला लिया इसके बाद के उसे सताया गया फिर उसके खिलाफ सरकशी की गई तो अल्लाह ज़रूर उसकी मदद करेगा, बेशक अल्लाह दरगुजर करने वाला और बख्शने वाला है। और ये इस वजह से कि अल्लाह ही है जो रात को दिन पे चढ़ा देता है और दिन को रात में दाखिल करता है, और अल्लाह समीउ और बसीर है, और ये इसलिए कि अल्लाह ही हक है, और जिन्हें ही अल्लाह के सिवा पुकारते हैं वो बातिल है, और अल्लाह ही है जो बुलंद तर और बड़ा है। तो ये जो फरमाया कि जिसने बदला लिया जी जो कुछ उसके साथ किया गया, लेकिन फिर सरकशी की गई, मुसलमानों की तरफ इशारा है कि मुसलमानों ने अगर कोई कार्रवाई की है तो वो बदला ही लिया, दिफा किया अपना, उन पर जुल्म हो रहा था अपना दिफा किया उन्होंने, लेकिन अब जालम गुस्से में है, अब हम इन्हें सबक सिखाएंगे, गोया कि उन्होंने दिफा क्यों किया है, उन्होंने आगे हाथ क्यों उठाया। तो फरमाया कि जो इस तरह किसी को बदला लेने की भी इजाज़त नहीं दे रहा और सरकशी कर रहा है जी हम इन्हें सबक सिखाएंगे, उन्होंने बदला क्यों लिया है, जुल्म का बदला क्यों लिया है, तो अल्लाह उनकी मदद करेगा, मुसलमानों की तरफ इशारा है। इसलिए कायनात का रब अल्लाह है, तो कैसे मुमकिन है कि ऐसे जालिमों को अल्लाह छोड़ दे। फिर मिसाल दी कि क्या उन्होंने देखा कि अल्लाह ने आसमान से पानी नाजल किया और उससे ज़मीन सरसब्ज़ हो जाती है, अल्लाह लतीफ़ व ख़बीर है, उसी का जो कुछ आसमानों और ज़मीन में है और वो गनी और हमीद है। क्या तुमने देखा नहीं कि अल्लाह ही ने तुम्हारे लिए मुसख़र कर दिया वो सब कुछ जो ज़मीन में है, और कश्ती उसी को हुक्म से समुंदर में चल रही है, और वह आसमान को रोके हुए है कि उसके इज़्ज़त के बगैर वो तुम्हारे ऊपर ना गिर पड़े। बेशक अल्लाह लोगों पे बड़ा ही मुशफ़क और मेहरबान है, वही है जिसने तुमको ज़िंदा किया फिर तुम्हें मौत देगा फिर तुम्हें ज़िंदा करेगा, बेशक इंसान बड़ा ही ना शुक्र है। हर उम्मत के लिए हमने इबादत का एक तरीका मुकर्रर किया है और उसी पर वो चल रहे हैं। तो ये लोग इस मामले में आपसे ना झगड़ें, ये यहूदियों की तरफ इशारा है जो इस पर बैसे करते हमारे यहाँ तो ये था, आपके यहाँ ये क्यों है, ये अल्लाह, तो उसके बारे में फरमाया कि हर उम्मत के लिए हमने इबादत का एक तरीका मुकर्रर किया है उस पर वो चल रहे हैं। तो इस मामले में इनको आपसे झगड़ने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने रब की तरफ बुलाएं, बेशक आप सीधे रास्ते पे हैं। और अगर इस फिर भी ये झगड़ते हैं, आपसे झगड़ते हैं, तो कह दें कि अल्लाह खूब जानता है जो कुछ तुम करते हो, वो तुम्हारे दरमियान क़यामत के दिन फैसला करेगा उन तमाम बातों में जिनमें तुम इख्तलाफ कर रहे हो। क्या तुम जानते नहीं कि अल्लाह वो है जो जानता है जो कुछ आसमानों और ज़मीन में है, और बेशक ये सब एक किताब में लिखा हुआ है और ये अल्लाह के लिए बड़ा आसान है, यानी पूरा रिकॉर्ड अल्लाह ने किताब में लिखा हुआ है, और फरमाया कि अल्लाह के लिए मुश्किल नहीं है, आसान है सब कुछ रिकॉर्ड, और ये अल्लाह के सिवा उनकी इबादत करते हैं जिनके लिए अल्लाह ने कोई दलील और सनद नाजल नहीं की और ना ही ने इसका कोई इलम है, और ये जालिम जो है इनका कोई मददगार नहीं होगा। और जब इनके सामने हमारी वाज़ आयात सुनाई जाती हैं तो तुम काफिरों के चेहरों में नागवारी देखोगे, फौरन चेहरे बदलने लगते हैं, गुस्सा और अजीब, करीब है कि उन लोगों पे हमला कर दें जो इन्हें हमारी आयात सुना रहे हैं, गुस्सा आ जाता है, फरमाया हमारी आयात सुनकर करीब है कि हमला कर दें उन पर जो आयात सुना रहे हैं। फरमाया अब ये हाल है अल्लाह की आयात सुनकर, तो ज़रा हमें बताएं कि आखिरत में अंजाम क्या होगा इनका। फरमाया कि क्या मैं तुम्हें इससे भी ज़्यादा बुरी चीज़ बताऊँ, यानी तुम्हें तो अब गुस्सा आ रहा है ना, अल्लाह की आयात सुनकर गुस्सा आ रहा है, बड़ी तकलीफ़ हो रही है, तो मैं तुम्हें एक और चीज़ बताता हूँ जिसको देखकर ज़रा इससे भी ज़्यादा तकलीफ़ होगी, जिसको देखकर ज़रा चेहरे और ज़्यादा बिगड़ेंगे, वो क्या है, वो आग है जिसका अल्लाह ने वादा किया हुआ है उन लोगों से जिन्होंने कुफर किया, और ये बेहतरीन ठिकाना है उनका। फिर आगे शिर्क करने वालों के लिए एक मिसाल दी, शिर्क जो अल्लाह के शरीक ठहराते हैं, तो बताया कि ज़रा गौर करें कि कितनी हकीर ये सारा कुछ है जो कर रहे हैं, अकल से काम लें। फरमाया कि ऐ लोगो, तुम्हें एक मिसाल दी जाती है, उसे गौर से सुनो, बेशक जिनको तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो वो सारे इकट्ठे हो जाएं तो एक मक्खी भी पैदा नहीं कर सकते, सारे जमा हो जाए तो एक मक्खी भी नहीं बना सकते, और अगर मक्खी उनसे कुछ छीन कर ले जाए
तो उसे छुड़ा भी नहीं सकते। कमज़ोर है मांगने वाला भी और जिससे मांगा जा रहा है वो भी। इन्होंने अल्लाह की कदर नहीं की जिस तरह की कदर करनी चाहिए थी। बेशक अल्लाह बड़ा ही ताकतवर और ज़बरदस्त है। फरमाया कि सारे तुम्हारे महबूद मिल जाए, मक्खी भी पैदा नहीं करना। चलो पैदा करना तो बड़ी बात है, मक्खी सबसे हकीर मखलूक है अल्लाह की। फरमाया कि इनके से कुछ चीज़ छीन कर ले जाए ना, आगे जो तुमने खाने वाने रखे हैं उसको छीन कर लेगी। सारे मिल के छुड़ा भी नहीं सकते। आज भी कोई आज तो कहते ना बड़ी तरक्की कर लीजिए दुनिया ने, ये आज छुड़ा सकते हैं? आज भी नहीं। लेगी लेगी, आप कर ले रहे तोपे मारे हैं, F-16 दौड़ा दें पीछे जी, मक्खी ले आओ हमने पकड़ दिया, पकड़ के देख ले। तो आज भी इंसान जिंदा भी है और जिनको पुकारा जा रहा है वो भी सारे। अल्लाह फरिश्तों में से भी रसूल चुनता है और लोगों में से। फरिश्तों में से रसूल कौन है? जो अल्लाह का पैगाम लेकर रसूलों के पास जाते हैं। जैसे फरिश्ता हज़रत मरियम के पास गया, उसने कहा ना रसूल रब्बिक, मैं आपके रब का भेजा हुआ रसूल। रसूल वह जो पैगाम लेकर जाए। तो रसूल फरमाए इंसानों में से भी हैं, फरिश्तों में से भी हैं, और अल्लाह सुनने वाला देखने वाला है, जानता है जो कुछ उनके आगे है पीछे है रसूलों के। जब रसूल अल्लाह को भेजता है पूरी निगरानी हो रही होती है और तमाम मामलात अल्लाह की तरफ लुटाए जाएंगे। ऐ लोगो रुकू करो, ऐ लोगो जो ईमान लाए हो रुकू करो, सजदा करो, अपने रब की इबादत करो, नेकी के काम करो ताकि तुम फला पाओ। अल्लाह की राह में जहाद करो जैसा कि जहाद करने का हक है। उसने तुम्हें चुन लिया और तुम्हारे लिए दीन में कोई तंगी नहीं रखी। ये मिल्लत इब्राहिमी का तरीका है। उसने तुम्हारा नाम मुसलमान रखा इससे पहले भी और इसमें भी, यानी इस कुरान में, इस दीन में भी तुम्हारा नाम मुसलमान रखा और पहले भी। मिल्लत इब्राहिमी पे जो चल रहे थे उनका नाम मुसलमान ही था। हज़रत इब्राहिम खुद मुसलमान थे, उनके पैरोकार बाद में अम्बिया पर ईमान लाने वाले सारे मुसलमान थे। और क्यों? ताकि रसूल तुम पे गवाह हो और तुम लोगों पे गवाही दो। रसूल ने तुम पे गवाही दी अल्लाह के इस दीन के सच्चा होने की, ये दीन पहुंचाया, आगे तुमने दुनिया के सामने गवाही देनी है अल्लाह के दीन सच्चा है, दुनिया तक इस दीन का पैगाम पहुंचाना है। नमाज कायम करो, ज़कात दो और अल्लाह के दामन को पकड़ लो, वही तुम्हारा मौला है, बेहतरीन मौला और बेहतरीन मददगार। قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين قال رب انصرني بما كذبون فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين
الذين ظلموا وإنهم مغرقون فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون هيهات هيهات لما توعدون إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين قال رب انصرني بما كذبون قال عما قليل ليصبحن نادمين فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين فقالوا ونؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون فكذبوهما فكانوا من المهلكين ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين بسم الله الرحمن الرحيم یہ سورة مومنون ہے یہ بھی مکی سورت ہے اور اس کا نام مومنون اس مناسبت سے رکھا گیا کہ اس کی پہلی ہی آیت میں مومنون کا لفظ آیا اس سورت کا مرکزی موضوع توحید رسالت اور آخرت ہے تو اس میں سب سے پہلے مسلمانوں کے کردار کا ایک خاکہ پیش کر دیا گیا ہے نمونہ بتا دیا گیا ہے مسلمان کہ مومن یہ ہوتا ہے مسلمان یہ ہوتا ہے ایک نقشہ بتا دیا گیا بجائے اس کے حکم دیا جائے یہ کریں یہ کریں یہ بتا دیں مسلمان تو یہ ہوتا ہے ایسا ہونا چاہیے اور یہ ہے مسلمان جنہوں نے کامیابی حاصل کی فلاح پائی تو فرمایا کہ مومن فلاح پا گئے کامیاب ہو گئے کون سے مومن جو اپنی نماز میں خشوع اختیار کرتے ہیں جو لغو سے پریز کرتے ہیں راز کرتے ہیں جو زکوٰۃ کا عمل کرنے والے ہیں جو اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں سوائے ان کی بیویوں کے یا لونڈیوں کے اور اس معاملے میں ان پہ کوئی ملامت نہیں اور جو اس کے سوا اور کچھ تلاش کرے گا تو یہی لوگ ہیں جو حد سے تجاوز کرنے والے ہیں اور وہ لوگ جو اپنی امانتوں اور عہد کا پاس کرنے والے ہیں اور وہ لوگ جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرنے والے ہیں یہ لوگ ہیں جو وارث بننے والے ہیں جو فردوس کے وارث بنیں گے اور اس میں ہمیشہ رہیں گے تو سب سے پہلے ابتدا بھی ہوئی نماز سے نماز میں خشوع اور آخر میں وہی بھی فرمایا کہ نمازوں کی حفاظت لغو ہر وہ چیز ہے جو انسان کو آپ اس کے مقصد زندگی سے آخرت سے غافل کرنے والی ہے جس میں نہ کوئی دنیا کا فائدہ ہے نہ آخرت کا اور یہ جو فرمایا کہ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں یعنی زنا نہیں کرتے اور یہ اپنی جو خواہش ہے وہ حلال راستے میں پوری کرتے ہیں ان کی بیویاں یہ لونڈیاں اور اس میں حلال راستے میں یہ خواہش پوری کرنے میں کوئی ملامت نہیں اس لیے بتایا کوئی ملامت نہیں کہ اکثر مذاہب میں اس خواہش کو حلال راستے میں پورا کرنا جو اس کو بھی دین کے خلاف سمجھا گیا ہے آپ دیکھنا آج بھی عیسائیت میں پادری جی نکاح نہیں کرے گا مطلب اس کو ایک برا کام سمجھ لیا گیا حلال راستے میں بھی کہ اچھا کام نہیں ہے نیک لوگوں کو یہ کام نہیں کرنا چاہیے اس لیے اکثر آپ دیکھیں نا مسلمانوں میں بھی کسی بتانا بڑا نیک آدمی وہ اس نے جی شادی نہیں کی تھی جی انہوں نے کو عورت بھی بتانی ہو بڑی نیک وہ تارک بیٹھی ہوئی ہے جی شادی نہیں کی بڑی نیک خاتون شادی نہ کرنا گویا کہ نیکی ہے تو لوگ سمجھتے ہیں یہ دینداری کے خلاف ہے تو فرمایا کہ حلال راستے میں اس خواہش کو پورا کرنا یہ دینداری کے خلاف نہیں ہے اس پہ کوئی ملامت نہیں ہے البتہ جو اس کے علاوہ کچھ اور تلاش کرے گا سرکشی اس کو حرام راستے میں
पूरा करेगा ख्वाहिश तो ये लोग हैं जो हद से तजावज करने वाले हैं। इस तरह मुसलमान अपने अहद अमानत की पासदारी करता है। इसके बाद फिर इंसानी तख्लीक के मराहिल बताए हैं कि इंसान को अल्लाह ताला ने मिट्टी से पैदा किया, फिर पानी की एक बूंद से उसकी नस्ल को चलाया, और किस तरह इंसान की ये तख्लीक मरहलावार मुकम्मल होती है। तो आप ज़रा सुने और फिर देखें कि जो कुरान ने 14 साल पहले बताया, आज साइंस जिस नतीजे पे पहुंची है, सारे ताकतवर सारे कैमरे और एक्सरे और सारी, उसके बावजूद ज़र्रा बराबर उसमें कोई फ़र्क नहीं है। तो अगर कोई कहता है जो कुरान अल्लाह की किताब नहीं है, तो फिर उसे जवाब देना पड़ेगा। जो चीज़ें आज तुम्हें मालूम हो रही हैं बड़ी साइंसी तरक्की के बाद और सारे आलात के बाद, तो वो 14 साल पहले मक्का में एक शख्स को कैसे मालूम हो सकती थी? ना पढ़े लिखे लोग, ना लाइब्रेरी, ना कोई तरक्की, ना साइंस। तो उसका जवाब ज़ाहिर देना पड़ेगा, कोई जवाब नहीं किसी के पास। तो जवाब यही है कि कुरान अल्लाह की किताब है। फरमाया कि हमने इंसान को मिट्टी के सत से पैदा किया, फिर उसको एक पानी की बूंद की शक्ल में एक महफूज जगह पे रखा, फिर हमने पानी की उस बूंद को एक जनीन की शक्ल दी, अलका। अलका इसमें कहते हैं जमे हुए खून को। तो पहला मरहला है कि पानी की बूंद नुतफा, फिर मरहला अलका, एक जमे हुए खून की शक्ल अख्तियार करता है वो। फखलकनल अलका तमज़गा, फिर हमने उसको गोश्त का लोथड़ा बनाया, फिर वो जनीन जो होता है अलका, वो गोश्त बन जाता है, लोथड़ा गोश्त का, बोटी जैसी होती है एक बोटी, और वो ऐसी भी होती है जैसे चबा के निकाली गई हो, और ऐसी भी होती है जो वैसे हो। दोनों तरह कुरान का, दोनों तरह होता है। फिर हमने गोश्त की इस बोटी को में हड्डियां पैदा कर दी, फिर हमने हड्डियों पे गोश्त चढ़ा दिया, और फिर हमने एक और ही शक्ल में उसे उठा खड़ा किया। बड़ा ही बाबरकत है अल्लाह, बेहतरीन पैदा करने वाला। भाई ये मराहिल, नुतफा, अलका और मुदगा, और फिर मुदगे के अंदर हड्डियाँ पैदा होती हैं, फिर हड्डियों पे फरमाया गोश्त चढ़ाते हैं, ऐसे जैसे लिबास चढ़ाया जाता है, हड्डियों पे गोश्त चढ़ाया जाता है। फिर एक और ही शक्ल में, फिर सारी सलाइटें देकर, सोचने की, देखने की, दमाग, दिल, देख रहे वायरिंग ही जो इंसानी जिस्म में सारी की, खून कहाँ जा रहा है, किधर जाना है, किधर, क्या क्या हो रहा है, कौन कर रहा है, एक एक जगह पे जो चीज़ होनी चाहिए फिट कर दी जाती। बाकी एक अजीम शक्ल में, एक और ही शक्ल में हमने उसे खड़ा कर दिया, एक अजीम इंसान बनाकर। फतबारक अल्लाह अहसनुल खालिकीन, फिर फरमाया कि इसके बाद तुम्हें मरना है, फिर क़यामत के दिन तुम्हें उठाया जाएगा। ये है सारे मराहिल, ये पहली स्टेज, दूसरी करते करते पैदा हुए, जिंदगी गुजारी, फिर मरना, फिर उठाया जाएगा। तो क्या पहली किसी में कोई गलती है? नहीं, मर्द रहे हो ये तो देख रहे हैं ना सारे, तो जिस तरह ये सारे यकीनी है, मरने के बाद उठाया जाना भी यकीनी है। फिर कायनात की निशानियों की तरफ तवज्जो दिलाई कि हमने तुम्हारे ऊपर 7 मजबूत आसमां बनाए, और हम खलक से गाफल नहीं है, हमें ये नहीं कि पैदा कर कहीं चले गए, हमें नहीं पता क्या कर रहा है, क्या कोई आके उदम मचा रहे हैं, दखल दे रहे हैं, अल्लाह को नहीं पता, हम सारा कुछ खुद कर रहे हैं। हमने आसमां से खास मकदार में पानी नाजिल किया, फिर उसको ज़मीन में ठहरा दिया, और हम उसे ले जाने पे भी कादर हैं। देखने जितनी ज़रूरत थी ना ज़मीन में पानी की, अल्लाह ने पहले से रख दिया, 70% पानी है, 30% खुश्की, इतनी पानी की ज़रूरत थी। इससे कम हो फिर भी यहाँ ज़िंदगी मुमकिन नहीं, ज़्यादा हो फिर भी ज़िंदगी मुमकिन नहीं। अब यही पानी है जिसकी सर्कुलेशन हो रही है जी, इससे बादल बन रहे हैं, फिर आ रहा है नीचे। अगर अल्लाह ताला ले जाए, यानी बादल बन रहे बरसे ना, इनका पानी ख़त्म हो जाए, तबाही हो जाए, यहाँ ज़िंदा रहना मुमकिन नहीं। सिर्फ ये नहीं कि पानी कम हो जाए या ज़्यादा तो सैलाब आ जाएंगे, या मसलन पानी पीने को नहीं मिलेगा, नहीं, ज़मीन का तवाज़न ही बिगड़ जाएगा, तवाज़न बिगड़ जाएगा। पानी कम हो तो सूरज खींच लेगा उसे अपनी तरफ, और अगर पानी ज़्यादा हो तो दूर चली जाएगी। तो जितना फासला होना चाहिए ज़मीन का सूरज से, वो इसी पानी के जरिए अल्लाह ने रखा हुआ है। ये निशानियाँ अल्लाह ताला की हैं। मैंने कहा ना कुरान साइंस की किताब नहीं, अल्लाह निशानियाँ अपनी बता रहा है, लेकिन रब्बुल आलमीन क्योंकि बता रहा है, वो हकीकतें हैं, उनमें ज़रा बराबर फ़र्क नहीं। साइंस जितनी भी तरक्की करती जाए यहीं आकर पहुँचेगी, वहीं जाओ जो कुछ कुरान ने बताया उसमें रत्ती बराबर को फ़र्क नहीं होगा। फिर इस पानी के जरिए हमने तुम्हारे लिए खजूरों के बाग और अंगूरों के रखे, जिसमें तुम्हारे लिए बड़े मेवे हैं, इससे तुम खाते हो। फिर वो दरख्त भी हमने पैदा किया जो तूर सीना से निकलता है,
वो रोगन लिए हुए पैदा होता है और उसमें सालन भी है खाने वालों के लिए। कौन सा जी? दरख्त जैतून का, कि जिसमें तेल उसका सालन के तौर पे खाया जाता है। और तुम्हारे लिए चौपायों में भी बड़ा समान इबरत है कि उनके पेटों के अंदर जो कुछ है वहीं से हम तुम्हें दूध पिला रहे हैं, तुम्हारे लिए उनमें और भी बड़े फ़ायदे हैं। और फिर उन्हीं का गोश्त तुम खाते हो और उन्हीं पे और कश्तियों पे तुम्हें सवार किया जाता है। सवारी का इंतज़ाम भी अल्लाह ने किए जी, सारा कुछ करना पड़ा ना, बंदा है पैदा किया अल्लाह ने, तो सारी ज़रूरतें अल्लाह ने पूरी की, इसमें कोई हिस्सेदार और नहीं है। ना अल्लाह ने बुलाया किसी को, ना कुछ, ना कुछ ठेके दिए हैं, चलो जी ये टेंडर जारी हो रहा है जी, हमें कोई वो चाहिए इंसान को सवारियाँ देनी हैं। अच्छा जी बाबा साहब फलां कह रहे हैं मैं इसके लिए लाता हूँ, सवारियाँ मेरे दिन में कर दीजिए। तो अल्लाह ने कोई टेंडर नहीं दिया किसी के लिए, सारा कुछ खुद किया है, एक एक चीज़ दी है। और फिर आगे कौम नूह का जिक्र, यहाँ क्यों कौम नूह का जिक्र आया दोबारा और अगली कौमों का? बताने के लिए कि आज मक्का में जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं, मुतालबे किए जा रहे हैं, वही है जो पहले हुआ। क्या थे सारे? ये जी एक इंसान है तुम्हारी तरह, ये तुम पे फजीलत हासिल करना चाहते हैं, यानी सरदार बनना चाहते हैं, दौलत चाहते हैं, और अगर अल्लाह ताला फरिश्ता नबी भेजना चाहता तो फरिश्ते भेजता। ये बात तो हमने पहले कभी नहीं सुनी कि इंसान आए हैं नबी बन के, इन्हें जुनून है, वही बातें जी यहाँ कौम नूह ने कहीं जो मक्का में कही जा रही थी। और यहाँ इख्तसार से पूरी तारीख सामने रख दी, कौम नूह का जिक्र किया, आगे कौम नूह के बाद फरमाया कि और कौम को हमने उठाया, उन्होंने भी यही बातें की कि तुम्हारी तरह इंसान है, खाते हैं पीते हैं तुम्हारी तरह, और अगर इंसान की तुमने पैरवी की तो खसारा पाने वाले बन जाओगे। ये कहते हैं जी मरने के बाद उठाया जाएगा, ये कैसे? फिर आगे फरमाया कि इसके बाद बहुत सारी कौमें हमने उठाई जी, लेकिन कोई कौम ना अपने मुकर्रर किए वक्त से पहले तबाह हुई, और जब वक्त आ गया तो ना लेट हुई। फिर हमने मुसलसल रसूल भेजे, रसूल पे रसूल आ रहे हैं, और जिस कौम के पास भी जो भी रसूल आए उन्हें जुटला दिया, और जुटलाते रहे तो होना कि हम भी पीछे लगाते गए उनको, एक के पीछे दूसरी तबाह करते गए, तबाह करते गए। हमने उन्हें किस्से कहानियां बना के रख दिया, फलां कौम थी कहानी किस्सा खत्म, कोई निशान ही नहीं, तबाह फटकार है उन लोगों पर जो मान नहीं रहते। फिर मूसा और हारून फरमाया उनको भेजा, और वहाँ फिरौन ने भी यही कहा कि ये तो तुम्हारी तरह के दोनों इंसान हैं, हमारी तरह के मूसा और हारून, और दूसरा ये देखें कि इनकी कौम भी हमारी गुलाम है, इन पे हम ईमान लाएं, जो तला दिया। फिर आखिर में फरमाया कि हमने इब्ने मरियम और उसकी माँ को निशानी बनाया यहूदियों के लिए, और उन्हें पनाह दी एक बुलंद टीले की तरफ, जिस जो करार की जगह थी वो चश्मा था, हज़रत मरियम का जिक्र है, चश्मा अल्लाह ने जारी कर दिया, रबवा कहते हैं बुलंद जगह को, तो उस जगह पे हज़रत मरियम गईं जो करार की जगह थी हज़रत ईसा की विलादत के वक्त, और जहाँ चश्मा भी था। इसलिए आज जिन्होंने ईसा इब्ने मरियम बनने की कोशिश की ना, हमारे यहाँ फिर क्या ना एक मसीह माऊद जो मानते हैं जी, तो उन्होंने पूरा वो ढोंग रचाया जी, रबवा भी बनाया, कुरान में रबवा का जिक्र आया ना कि ईसा इब्ने मरियम को अल्लाह ने, तो उन्होंने रबवा भी बनाया। फिर वहीं सारा के कुरान से ये लेके जी ईसा रबवा में थे, तो ये रबवा बबा इसलिए बनाया कि करने के लिए जी मसीह माऊद हैं, हज़रत ईसा की जगह गोया के आए हैं, तो फिर वही रबवा भी होना चाहिए उसके लिए कोई जी। يا أيها الرسل كلوا من الطيبات وعملوا صالحا إني بما تعملون عليم وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون فذرهم في غمرتهم حتى حين أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون مستكبرين به سامرا
سامرا تهجرون أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأتي آباءهم الأولين أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون بل قالوا مثل ما قال الأولون قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنى تسحرون بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين وإن على أن نريك ما نعدهم لقادرون ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال اخسأوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم تو اوپر جن رسولوں کا ذکر گزرا تو فرمایا کہ تمام رسولوں کو ہمیشہ اللہ تعالیٰ نے یہی حکم دیا کہ اے رسولوں پاکیزہ رزق کھاؤ نیک عمل کرو جو کچھ تم کر رہے ہو میں اسے جانتا ہوں یہ تمہاری امت ایک ہی امت ہے میں تمہارا رب ہوں مجھ سے ڈرو لیکن کیا ہوا بعد میں کہ لوگوں نے آپس میں اپنے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر لیا اور ہر گروہ جو کچھ اس کے پاس ہے اس پہ مگن ہے فرمایا کہ انہیں چھوڑ دیں ان کی
गफलत में कुछ देर के लिए, क्या ये समझते हैं कि जो हम मालो इनके मालो औलाद में इजाफा किए जा रहे हैं तो हम इनकी भलाइयों में इजाफा कर रहे हैं, बल्कि इन्हें पता नहीं है। यानी अल्लाह ताला इनके कुफर के बावजूद मालो दौलत देता जा रहा है औलाद, तो क्या समझ रहे हैं कि हम इन पर फजल कर रहे हैं, भलाइयाँ दे रहे हैं? फरमाया कि इन्हें पता नहीं है, भलाइयाँ तो उन लोगों को मिल रही हैं कौन, जो अपने रब की खशियत से कांपते हैं, जो अपने रब की आयात पर ईमान लाते हैं, जो अपने रब के साथ शरीक नहीं ठहराते, और जो देते हैं जो भी देते हैं और उनके दिल कांप रहे होते हैं इस वजह से कि वो अपने रब की तरफ पलटने वाले हैं, ये लोग हैं जो भलाइयों में इजाफा कर अपने भलाइयों में इजाफा कर रहे हैं और आगे उनको पाने वाले हैं। तो हम किसी नफ्स पर उसकी वसत से ज़्यादा बोझ नहीं डालते, हमारे पास एक किताब है जो ठीक ठीक हक के साथ बता देगी और इन पर कोई जुल्म नहीं किया जाएगा, बल्कि इनके तो दिल इस चीज़ से गफलत में है और इनके इसके अलावा कुछ और ही शुगल हैं जो ये कर रहे हैं, यहाँ तक कि जब हम इनके अयाशों को पकड़ेंगे अजाब में तो फिर याहो बका करेंगे, फरियाद करेंगे, तो उन्हें कहा जाएगा कि आप आज फरियाद ना करो, आज हमारी तरफ से तुम्हारी कोई मदद नहीं की जाएगी, मेरी आयात तुम्हें सुनाई जाती थी तुम पीठ पीछे भागते थे तकब्बर करते हुए और हमारे नबी को छोड़ते थे ये कहते हुए कि ये किस्सा गो है, क्या इन्होंने कलाम पर गौर व फिक्र नहीं किया, या इनके पास वो चीज़ आई जो इनके अबाउ इजदाद के पास नहीं आई, यानी ऐसे हुआ जैसे पहले अल्लाह की कोई किताब नहीं आई, पहली दफ़ा आ गई है, या इन्होंने अपने रसूल को पहचाना नहीं और ये उसके मुनकर हैं, यानी अल्लाह के रसूल कहीं बाहर से आ गए जी पता नहीं कौन है, तुम्हारे अंदर उन्होंने ज़िंदगी गुजारी है 40 साल तुम जानते हो, उनके ख़ानदान को जानते हो, क्या ये कहते हैं कि इन्हें कोई जुनून है? बल्कि फरमाया कि इनके पास हक लेकर आए हैं और असल बात यह है कि इनमें से अक्सरियत को हक नापसंद है, और अगर हक इनकी ख्वाहिशात की पैरवी करे तो आसमान ज़मीन में सब में और जो कुछ इनमें है सब तबाह हो जाएं, बल्कि हम इनके पास इनके हिस्से की याद दहानी लेकर आए हैं और ये अपनी इस याद दहानी से मुंह मोड़ रहे हैं। क्या आप इनसे मुआवजा मांग रहे हैं? तो आपके रब का रिज़क ही बेहतर और बेहतरीन रिज़क देने वाला है, बेशक आप इन्हें सीधे रास्ते की तरफ बुला रहे हैं, और जो हकीकत यह है कि जो आखरत पर ईमान नहीं लाते वो सीधे रास्ते से हट कर चलना चाहते हैं। अगर हम इन पर रहम करें और इन जो तकलीफ़ इनको है वो दूर भी कर दें तो ये अपनी सरकशी ही में अड़े बैठते रहेंगे, और हमने इन्हें एक अदाब में पकड़ा ना ये अपने रब के आगे झुके और ना इन आजी का इजहार किया, और यहाँ तक के यानी अब इन्हें इसी तरह हम रहने देंगे यहाँ तक के जब इन पर हम एक सख्त अदाब का दरवाज़ा खोल देंगे तो फिर ये यकायक मायूस हो जाएंगे। और वही है जिसने तुम्हारे लिए देखने और सुनने की और कुवतें दी और दिल दिया और तुम कम ही शुक्रगुजार बनते हो, वही है तो जिसने ज़मीन में तुम्हें फैलाया फिर उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे, वही है जो ज़िंदगी देता है मौत देता है और रात और दिन का आना जाना भी उसी के अख्तियार में है, क्या तुम अकल से काम नहीं लेते? बल्कि इन्होंने कहा कि ये तो वही बातें हैं, बल्कि इन्होंने पहले लोगों की तरह ही कहा, क्या कहा कि उन्होंने कहा कि जब हम मरकर मिट्टी हो जाएंगे और हड्डियाँ रह जाएंगी हमारी तो हमें दोबारा उठाया जाएगा, यही वादा हमारे बाप दादा से भी इससे पहले किया गया था, ये तो पहले लोगों की से कहानियां हैं। कह दें कि ज़मीन और जो कुछ इसमें है वो किसका है, कौन उसका मालिक है अगर तुम जानते हो? बनाता रहा उनसे जिनको ये शरीक ठहराते हैं, कह दीजिए यानी नबी सल्लम को फरमाया कि आप दुआ करें, क्या मेरे परवरदिगार अगर तू मुझे दिखा दे वो चीज़ें जिनका इनसे वादा किया जा रहा है यानी अजाब, तो ऐ परवरदिगार मुझे इनके जालिम कौम के साथ शामिल ना करना, और बेशक हम जिन चीज़ों सामने ने डरा रहे हैं वो हम आपको दिखाने पर कादर हैं। फिर नबी सल्लम को फरमाया कि बुराइयों को उस तरीके से दूर करें जो बेहतरीन हो, बेशक हम अच्छी तरह जानते हैं जो कुछ ये घड़ रहे हैं, और दुआ करें क्या परवरदिगार मैं तेरी पनाह मांगता हूँ शयातीन के वसवसों से, और मैं इस बात से भी तेरी पनाह मांगता हूँ कि शयातीन मेरे पास आएँ, यहाँ तक कि जब इनमें से किसी की मौत का वक्त आएगा तो वो कहेगा क्या परवरदिगार मुझे वापस लौटा ताकि मैं जो कुछ छोड़ कर आया हूँ अब उसमें जाकर अच्छे अमल करूँ,
हरगिज नहीं। ये तो एक बात है जो ये कह रहा है, इसका कोई अब फायदा नहीं, कोई नतीजा नहीं निकलेगा, ये बात है जो वो कह रहा है। और इसके आगे एक बर्जख है उस दिन तक जिस दिन ये उठाए जाएंगे, मरने के बाद से लेके उठाए जाने तक जो जिंदगी है ना, बर्जख, बर्जख कहते हैं पर्दा को, तो उस पूरी जिंदगी को बर्जख कहा गया। आदमी मरता है तो बर्जख में चला गया, उठाया जाएगा वो एक दूसरी फिर जिंदगी होगी, और फिर उठाया जाएगा कब, जब सूर फूंका जाएगा, तो इनके दरमियान कोई रिश्ता नहीं होगा उस दिन, और ना ये एक दूसरे से कोई मदद के तालब होंगे, कोई पूछेंगे भी नहीं एक दूसरे से ये किधर है और ये किधर है। और जिसके पैमाने भारी होंगे वही फला पाएंगे, और जिनके पैमाने हल्के होंगे वो लोग हैं जिन्होंने अपने आप को खसारे में मुब्तला किया, वो हमेशा जहन्नम में रहेंगे, उनके चेहरों को आग जलसा देगी और उनके चेहरे उसमें बिगड़े हुए होंगे। तो उन्हें कहा जाएगा कि क्या मेरी आयात तुम्हें सुनाई नहीं जाती थी और तुम उनको जुटलाते थे, क्या ऐसा नहीं हुआ, यानी हुज्जत अल्लाह पूरी करेगा। तो वो कहेंगे कि परवरदिगार हम पे हमारी बदबख्ती गालब आ गई, हम गुमराह लोग थे, परवरदिगार इसमें से एक दफ़ा हमें निकाल, अगर हमने दोबारा ये हरकत की तो हम जालिम होंगे। तो अल्लाह ताला फरमाएगा कि दफे हो जाओ, मुझसे बात भी ना करो। हकीकत यह है कि मेरे एक बंदों का एक ग्रोह था जो दुआ करते थे, ऐ परवरदिगार हम ईमान लाए, हमें बख्श दे, हम पे रहम फरमा, तू बेहतरीन रहम फरमाने वाला है। तुमने उन लोगों को मजाक बना लिया और उन इस मजाक ने तुम्हें ये भुला दिया, मेरी याद भी तुम्हें याद ही नहीं रहा कि मेरे सामने भी पेश होना है। तुम मेरे इन बंदों का दुनिया में मजाक उड़ाते रहे और आज के कह रहे हो जी हमें वापस लौटाएं और हम बदबख्त हैं और गुमराह थे, माफिया मांग रहे हो, कोई माफी नहीं, और तुम उन पे हंसा करते थे। आज मैंने अपने उन बंदों को उनके सब्र का बदला ये दिया है कि वही आज कामयाब हैं। और फिर कहा जाएगा कि जमीन में तुम सालों की गिनती के हिसाब से कितनी देर रहे हो, वो कहेंगे कि एक दिन या दिन का कुछ हिस्सा, गिनती करने वालों से पूछ लें। तो कहा जाएगा कि तुम बहुत थोड़ा रहे हो, अगर तुम जानते होते, ठीक है बहुत थोड़ा रहे हो, कोई शक नहीं, काश कि इस चीज़ को दुनिया में जान लेते कि दुनिया की हकीकत क्या है, क्या तुमने ये समझ लिया है कि हमने तुम्हें भी मकसद पैदा किया है और हमारी तरफ तुम लौटाए नहीं जाओगे। बुलंद तारा अल्लाह माल के हकीकी, यानी बुलंद तारा का वो को भी मकसद काम करे, बुलंदता रहा कि वो खेल तमाशे के तौर पे पैदा कर दे, मर के मट्टी हो जाए, लौटाए नहीं जाओगे, कोई माबूद नहीं उसके सिवा, वो रब है अर्श करीम का। और जो अल्लाह के साथ किसी और माबूद को पुकारेगा जिसकी कोई दलील उसके पास नहीं है, तो उसका हिसाब उसके रब के यहाँ होगा, यानी उसे अपने रब के यहाँ पर हिसाब देना पड़ेगा। लाएं दलील भी, अल्लाह के साथ दूसरे शरीक बनाए हुए थे तो दलील लाए ना, अगर दलील है तो ठीक है, हमारी कोई दलील उसकी नहीं है, उसे उसका हिसाब उसके रब के यहाँ होगा। और हकीकत यह है कि काफर फला नहीं पाएंगे। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया कि दुआ करें, क्या परवरदिगार कहें, क्या मेरे परवरदिगार बख्श दे और रहम फरमा, तू बेहतरीन रहम फरमाने वाला है। आखिर दौरान अल्हम्दुलिल्लाह।